दोस्तों अभी हम लोग आए हुए हैं जंगल। मेरे साथ में दोनों चलवा है। अब चलते हैं, देखते हैं क्या अंदर कुछ मिलता है कि नहीं। आए हैं हम लोग नींबू के तलाश में। नींबू उम्बू मिलता है कि नहीं अभी पता लग जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा ये घना जंगल है चारों तरफ। हाथ में कुछ हथियार भी है ताकि कुछ मिले उले तो अपना रक्षा कर सकें। देखते हैं आगे की तरफ और क्या है क्या नहीं है। रास्ता तो पूरा ब्लॉक है। काफी लोग इधर से आए गए भी हैं। लग तो यही रहा है। हम लोग आ गए हैं पूरे जंगल के अंदर। और यहाँ पे नींबू के नाम पे कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल छोटा छोटा नींबू है। थोड़ा बैक कैमरा से मैं आपको बताऊं। अभी रुक जाओ बचवा सब, थोड़ा इसको। आप देख सकते हैं यहाँ पे नींबू है जो कि छोटा छोटा है। ठीक है, तो बस आप लोग भी इंजॉय कीजिए वीडियो का। हम लोग नींबू तोड़ते हैं, तोड़ने के बाद आपको दिखाते हैं। अभी हम लोग नींबू के पेड़ के पास पहुंच चुके हैं और नींबू तोड़ रहे हैं। इसमें से काफी सारा नींबू क्या है कि लोग तोड़ चुके हैं। और नींबू तो तोड़े वहां तक तो ठीक है। यहाँ पे इसका जो है दाढ़ी काट के गिरा दिए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे दाढ़ी काट दिए हैं लोग। यहाँ से दाढ़ी काट दिए हैं और दाढ़ी काट के इधर खींच के पूरा तोड़ लिए हैं। हालांकि नींबू तोड़ना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दाढ़ी काट देते हैं तो इससे क्या होता है कि आगे जो है फिर ये नींबू नहीं फड़ेगा। इसमें फल नहीं आएगा। जब दाढ़ी ही नहीं रहेगा तो फल कहाँ से आएगा। तो आप देख सकते हैं हमने भी थोड़ा सा यहाँ तोड़ा हुआ है। थोड़ा सा नींबू हमने भी तोड़ा है। और ज़्यादा नहीं तोड़ेंगे, काम भर का तोड़ेंगे जिससे कि रस वगैरह या फिर कुछ यूज में ले सके। ज़्यादा तोड़ने से कोई फायदा है नहीं क्योंकि वैसे सूख जाएगा। इधर भी एक चलवा तोड़ रहा है, आप देख सकते हैं। एक उधर चढ़ा हुआ है। तो हम लोग 3 आदमी आए हुए थे, तीनों आदमी तोड़ रहे हैं नींबू। नींबू थोड़ा सा 10-20 तोड़ेंगे और फिर यहाँ से चले जाएंगे। दोस्तों हम लोगों ने काफी नींबू तोड़ लिया है, आप नीचे देख सकते हैं। ठीक है, जितने लोग आए हुए थे सबने नींबू तोड़ लिया है। अब यहाँ से हम लोग निकलने वाले हैं। मन तो कर रहा है कभी कभी कि इस पेड़ को भी काट दूं, लेकिन ऐसा मैं करूंगा नहीं। क्योंकि इसको छोड़ देने से फायदा यह है कि फिर अगले साल इसमें नींबू लगेगा और फिर से हम लोग आकर तोड़ेंगे। काट देंगे तो इसका जो है जड़ ही खत्म हो जाएगा। तो हम लोग पेड़ काटने वाले हैं नहीं, केवल यहाँ पे फल तोड़े हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे फल तोड़े हुए हैं। ये है जंगल का फल। ठीक है, हम लोगों ने फल तोड़ लिया है। इससे जाएंगे रस वगैरह बनाएंगे और काफी ये यूज में आएगा। तो बस चलते हैं बाहर। तो अभी हम लोग नींबू उठाएंगे और निकलने जा रहे हैं बाहर। ठीक है, ये आप नींबू देख सकते हैं। और ये रहा खुफिया रास्ता। इसको थोड़ा ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर। अभी हम लोग खुफिया रास्ता से लेट के बैठ के कैसे भी करके बाहर निकल रहे हैं। ये खुफिया रास्ता है। अभी हम लोग बाहर जाएंगे और बाहर जाके अपना बाइक लेंगे और घर को निकल लेंगे। एक आध जगह और जाना था लेकिन जाएंगे नहीं क्योंकि यहीं पे हमारा काम हो गया है। अगर यहाँ पे नहीं मिलता नींबू तो फिर कहीं और जाते हैं, लेकिन यहीं पे मिल गया है इसलिए अब यहाँ से हम लोग डायरेक्ट घर जाएंगे। ठीक है, देख सकते हैं। ये रहा बाहर का नजारा। रास्ता हम लोग शायद खो रहे हैं, गलत रास्ते पे जा रहे हैं। ये रहा अपना बसंती। ठीक है।